This morning we will turn our Bibles to 1 Corinthians chapter 8 and verse 3. आज की सुबह हम अपनी बाइबलों में देखेंगे पहला कुरिन्थियों 8 अध्याय उसका 3 पद. This verse says the person who loves God is known by God. यह वचन कहता है यदि कोई परमेश्वर से प्रेम रखता है तो परमेश्वर उसे पहचानता है. The person who loves God is known by God. यदि कोई परमेश्वर से प्रेम रखता है तो परमेश्वर उसे पहचानता है. This morning, how many of you say, I love Jesus? आज की सुबह आप में से कितने लोग यह कह सकते हैं कि मैं यीशु से प्रेम करता हूँ? Amen. आमीन. Did you shout Jesus? आप जोर से बोलकर कहें यीशु. That's why you are here. इसीलिए आप यहाँ पर मौजूद हैं. Do you know you are known by God? आप जानते हैं परमेश्वर आपको पहचानता है. God has not forgotten. परमेश्वर आपको भूला नहीं है. God knows you by name. परमेश्वर आपके नाम से आपको जानता है. Amen. आमीन. God says you will walk over serpents, you will walk over snakes. परमेश्वर कहता है तुम सांपों पर चलोगे. You will walk over scorpions. तुम बिच्छुओं पर चलोगे. Whether they have legs or not, you will walk over them, even if it is two-legged scorpions. चाहे उनकी टांगे हो या ना हो, चाहे दो टांगों वाले बिच्छू हो, तुम उन पर चलोगे. He says they will lay hands on the sick. वह कहता है वे बीमारों पर हाथ रखेंगे. And the sick will be healed. और बीमार चंगे हो जाएंगे. When you lay hands on the sick people, God will heal the sick people. जब आप बीमार लोगों पर हाथ रखेंगे तो परमेश्वर उन बीमारों को चंगा करेगा. Amen. आमीन. That's the power God will give you when you are filled with the Holy Spirit. यह वो शक्ति है जो परमेश्वर आपको देगा जब आप पवित्र आत्मा से भरेंगे. This morning that grace is going to come upon every one of us. आज की सुबह यह अनुग्रह हम में से प्रत्येक जन को मिलने जा रहा है. That's the only way to survive and shine in this wicked world. इस संसार में बचे रहने और प्रकाशमान होने का यही एकमात्र तरीका है. To have God's power. के परमेश्वर की शक्ति हमारे पास हो. The power of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की शक्ति. The power of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की शक्ति. When the Holy Spirit comes. जब पवित्र आत्मा आएगा. You will speak in new tongues. हाँ, आप नई नई भाषाएं बोलेंगे. Jesus says, "My children should speak in new tongues." यीशु कहता है उसके बच्चे नई नई भाषाएं बोलें. They should not speak the tongues of the world, which is corrupt and full of evil. वे संसार की भाषाएं ना बोलें जो भ्रष्ट हैं और बुराई से भरी हुई हैं. They should speak in new tongues. वे नई नई भाषाएं बोलें. New tongues. नई भाषाएं. That's the tongues Jesus spoke on the cross. यही भाषाएं यीशु ने क्रूस पर बोली. New tongues. नई भाषाएं. In Luke chapter 23 and verse 34. लूका 23 अध्याय और उसके 34 पद में. When everybody was expecting Jesus like any other person who was crucified to revile at people. जब सब लोग यीशु से दूसरों के समान जो क्रूस पर चढ़ाए गए थे यह आशा कर रहे थे कि वह लोगों को बुरा भला कहे. Look at the two criminals who were crucified along with Jesus. उन दो अपराधियों को देखें जो यीशु के साथ क्रूस पर चढ़ाए गए थे. They were cursing. वे श्राप दे रहे थे. One man was criticizing Jesus. उनमें से एक यीशु की निंदा कर रहा था. The other man was condemning the other prisoner. और दूसरा अपराधी उसकी निंदा कर रहा था. Every other prisoner will say, I am not guilty. They have put me on the cross unnecessarily. सब अपराधी यही कहते थे कि मेरा कोई दोष नहीं है, मेरे साथ अन्याय करके मुझे क्रूस पर चढ़ाया गया है. But Jesus spoke a new language. परंतु यीशु ने एक नई भाषा बोली. He spoke new tongues. उसने एक नई भाषा बोली. He said, Father, forgive them. उसने कहा पिता इन्हें क्षमा कर. As the wicked people were criticizing him. जब दुष्ट लोग उसकी निंदा कर रहे थे. Crying for his blood. उसके लहू की मांग कर रहे थे. As they were crying for his death. जब वे उसके लिए मृत्यु मांग रहे थे. Jesus did not condemn them. तो यीशु ने उनकी निंदा नहीं की. Jesus did not curse them. यीशु ने उन्हें श्राप नहीं दिया. Jesus did not ask God to take revenge. यीशु ने यह नहीं कहा कि परमेश्वर उनसे बदला ले. But he spoke the language of God. परंतु उसने परमेश्वर की भाषा बोली. The language of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की भाषा बोली. The language of forgiveness. क्षमा की भाषा बोली. Love. प्रेम. Love. प्रेम. Love for those
those who reviled at him and crucified him. उन लोगों के लिए प्रेम जिन्होंने उसे बुरा भला कहा और उसे क्रूस पर चढ़ाया. He said, Father, forgive them. उसने कहा पिता उन्हें क्षमा कर. Forgive them. उन्हें क्षमा कर. Forgive them. उन्हें क्षमा कर. Forgive them. उन्हें क्षमा कर. For they know not what they do. क्योंकि वे नहीं जानते कि वे क्या कर रहे हैं. And the man who crucified Jesus was watching this. और जिस व्यक्ति ने यीशु को क्रूस पर चढ़ाया था वह यह देख रहा था. He was a Roman. और वह एक रोमन था. He had never seen this. उसने ऐसा पहले कभी नहीं देखा था. He saw Jesus speaking God's language, new tongues, which was never heard amongst any person in the world. उसने यीशु को परमेश्वर की भाषा एक नई भाषा बोलते हुए देखा जो संसार के किसी व्यक्ति ने पहले नहीं सुनी थी. Words of forgiveness. क्षमा की बातें. And he looked at Jesus. और उसने यीशु की ओर देखा. He said, "Truly, this is the Son of God." और उसने कहा, वास्तव में यह परमेश्वर का बेटा है. Truly, this is the Son of God. यह वास्तव में परमेश्वर का पुत्र है. Yes, give the Lord a big hand clap. हाँ, प्रभु के लिए एक बार जोर से ताली बजाएं. That's Jesus. यह है यीशु. That's Jesus. यह है यीशु. He speaks new language. वह नई भाषा बोलता है. The language of love. प्रेम की भाषा. The language of forgiveness. क्षमा की भाषा. The language of bringing heaven to all people, all sinners. सब लोगों के लिए, सब पापियों के लिए स्वर्ग को ले आने की भाषा. Today the Lord is giving you that language. आज प्रभु आपको यह भाषा दे रहा है. If we believe in Jesus, यदि हम यीशु पर विश्वास करें, we will speak in new tongues. तो हम नई भाषाएं बोलेंगे. The tongues of forgiveness. क्षमा की भाषाएं. The tongues of love. प्रेम की भाषाएं. The tongues of bringing people to heaven and not condemning them. लोगों पर दोष लगाने की नहीं परंतु उन्हें स्वर्ग ले जाने की भाषाएं. When Job was in captivity. जब अय्यूब कैद की अवस्था में था. He had lost everything. वह सब कुछ खो चुका था. He was sick. वह बीमार था. His children were dead. उसके बच्चे मर चुके थे. He was scratching because of sickness. और बीमारी के कारण वह अपने शरीर को खुरचता था. God commanded him to pray for his friends. तो परमेश्वर ने उसे आज्ञा दी कि वह अपने मित्रों के लिए प्रार्थना करे. God told his critics. परमेश्वर ने उसके आलोचकों को जरूर यह कहा. Go and ask Job to pray for you. के जाकर अय्यूब से कहो कि वह तुम्हारे लिए प्रार्थना करे. Only when he prays, your sins will be forgiven and you can go to heaven. जब वह प्रार्थना करेगा केवल तभी तुम्हारे पाप क्षमा होंगे और तुम स्वर्ग जा पाओगे. Job did not refuse. अय्यूब ने इनकार नहीं किया. Job prayed. अय्यूब ने प्रार्थना की. Job prayed for his critics. अय्यूब ने अपने आलोचकों के लिए प्रार्थना की. Job prayed for the people who had condemned him, who had criticized him, who had broken his heart. अय्यूब ने उन लोगों के लिए प्रार्थना की जिन्होंने उस पर दोष लगाए थे, जिन्होंने उसकी आलोचना की थी, जिन्होंने उसका दिल तोड़ा था. He spoke in new tongues. उसने नई भाषाएं बोली. Through the Holy Spirit. पवित्र आत्मा के द्वारा. And God forgave the sins of his critics. और परमेश्वर ने उसके आलोचकों के पाप क्षमा किए. And God added double measure to Job of whatever he had lost. और परमेश्वर ने अय्यूब को जो कुछ उसने खोया था दुगनी मात्रा में वापस दिया. Today we will speak the new language of God's love, forgiveness. आज हम परमेश्वर के प्रेम की नई भाषा क्षमा बोलेंगे. And God will add double portion to every one of us. और परमेश्वर हम में से प्रत्येक जन को दुगना देगा. Double portion to every one of you. आप में से प्रत्येक जन को दुगुना देगा. No more captivity. अब से बंधन नहीं होगा. No more captivity. अब से बंधन नहीं होगा. They shall speak in new tongues. वे नई भाषाएं बोलेंगे. How many of you want to speak in this new tongues of God's love? आप में से कितने लोग परमेश्वर के प्रेम की इस नई भाषा को बोलना चाहते हैं? Will you say, "Help me, Lord"? क्या आप कहेंगे, प्रभु मेरी सहायता कर? Fill me with thy Holy Spirit. मुझे अपने पवित्र आत्मा से भर दे. Amen. आमीन. Amen. आमीन. You will speak new language of love to your wife. आप अपनी पत्नी के साथ प्रेम की नई भाषा बोलेंगे. To your husband. अपने पति के साथ. To your children. अपने बच्चों के साथ. And you will have double portion in your family. और आपके परिवार में आपको दुगुना मिलेगा. Today the Holy Spirit will fill you. आज पवित्र आत्मा आपको भरेगा. Look at Zacchaeus. जकई की ओर देखें. In Luke chapter 19 and verse 8, Zacchaeus spoke in new tongues. लूका 19 अध्याय के 8 पद में जकई ने एक नई भाषा बोली. Zacchaeus was a short man, but he was full of evil. जकई नाटेकद का व्यक्ति था, लेकिन वह बुराई से भरा हुआ था.
He climbed the tree to see Jesus. वह यीशु को देखने के लिए एक पेड़ पर चढ़ा. He was hiding. वह छिपा हुआ था. Hiding in his sin, hiding in his stature. वह अपने पाप में, अपने रुतबे में छिपा हुआ था. Hiding from the people. वह लोगों से छिपा हुआ था. That's what sin makes us do. पाप हमसे यही करवाता है. But Jesus came. लेकिन यीशु आया. And called his name Zacchaeus. और उसका नाम पुकारा जक्कई. Come down, Zacchaeus. नीचे उतर आ जक्कई. I want to come to your home. मैं तेरे घर आना चाहता हूँ. Zacchaeus came down and took Jesus home with joy. और जक्कई नीचे उतरा और खुशी के साथ यीशु को घर लेकर गया. My friend, मेरे दोस्तों, today you can take Jesus and His Holy Spirit home with you. आज आप भी यीशु को और उसके पवित्र आत्मा को अपने साथ अपने घर ले जा सकते हैं. But when he took Jesus home, परंतु जब वह यीशु को अपने घर लेकर गया, on the way he began to speak in new tongues. तो रास्ते में ही वह एक नई भाषा बोलने लगा. Until then he was saying, "Give me money, give me money, give me money." उस समय तक वह यही कहता रहता था, मुझे पैसा दो, मुझे पैसा दो, मुझे पैसा दो. He was grabbing money from the people. वह लोगों से पैसा छीन रहा था. But then, लेकिन फिर, when Jesus came. जब यीशु आया, he began to speak in new tongues. तो जक्कई एक नई भाषा बोलने लगा. He said, "Lord, I'm going to give away money, give away money, give away money." उसने कहा, प्रभु, मैं पैसा देना चाहता हूँ, मैं पैसा देना चाहता हूँ, मैं पैसा देना चाहता हूँ. He said, "I'm giving away half my wealth to the poor." उसने कहा, मैं अपना आधा धन कंगालों को देता हूँ. I'm going to give away four times back to those from whom I have taken money unjustly. और जिनसे अन्याय करके मैंने पैसा लिया है उन्हें चौगुना वापस देता हूँ. New tongues. नई भाषा. New tongues. नई भाषा. New tongues. नई भाषा. You will also begin to speak in new tongues. आप भी नई भाषा बोलने लगेंगे. The love for money will leave you. पैसे का प्रेम आपको छोड़कर चला जाएगा. But the love for people will fill you when the Holy Spirit comes. परंतु लोगों के लिए प्रेम आपके अंदर भर जाएगा जब पवित्र आत्मा आपके अंदर आएगा. And you will begin to give, give, give love to all people. और आप सब लोगों को प्रेम देने लग जाएंगे, प्रेम देने लग जाएंगे. And God will go on increasing, increasing, increasing blessings in your life. और परमेश्वर आपके जीवन में आशीषों को बढ़ाता चला जाएगा, बढ़ाता चला जाएगा. In 1967. वर्ष 1976 में. Until then, we as a family, the Dinakaran family, were full of poverty. उस समय तक हम जो दिनाकरन परिवार हैं, बहुत गरीब थे. We were living in a one-room house. हम एक कमरे के घर में रहते थे. But my father was preaching Jesus. परंतु मेरे पिता यीशु का प्रचार करते थे. And yet suffering with financial troubles. लेकिन तो भी आर्थिक रीति से वह संघर्ष कर रहे थे. At that time, Jesus appeared to my father. उस समय यीशु ने मेरे पिताजी को दर्शन दिया. And he said, "My son, will you serve me?" और कहा, मेरे बेटे, क्या तू मेरी सेवा करेगा? My son, will you serve me? मेरे बेटे, क्या तू मेरी सेवा करेगा? Will you sacrifice your life for the people? क्या तू लोगों के लिए अपना जीवन कुर्बान करेगा? Are you going to live for yourself or for the people? क्या तू अपने लिए जिएगा या लोगों के लिए जिएगा? My father said, "Yes, Lord, I will spend my money and I will preach your gospel to all people." मेरे पिताजी ने कहा, हाँ प्रभु, मैं अपना पैसा खर्च कर सब लोगों को तेरा सुसमाचार सुनाऊंगा. Spend all my time in caring for all people. मैं सब लोगों की देखभाल करने में अपना सारा समय लगाऊंगा. I will sacrifice my time with my family and we will all together pray for the people, care for the people, heal the sick and so on. जो समय मुझे अपने परिवार के साथ बिताना है, मैं उस समय का बलिदान दूंगा और हम परिवार के रूप में लोगों की देखभाल करेंगे, उनके लिए प्रार्थना करेंगे और बीमारों तक तेरी चंगाई को पहुंचाएंगे. God's grace came upon my father. और परमेश्वर का अनुग्रह मेरे पिताजी पर उतरा. My mother. मेरी माँ पर उतरा. When I grew up, it came upon me. जब मैं बड़ा हुआ तो मेरे ऊपर उतरा. And today, by the grace of God. और आज परमेश्वर के अनुग्रह से. God has made us spend all our time with the people and for the people. परमेश्वर ने हमें इस योग्य किया है कि हम अपना सारा समय लोगों के साथ और उनके लिए बिताएं. But God never forsook our family. परंतु परमेश्वर ने हमारे परिवार को कभी नहीं त्यागा. He gave everything that we needed as a family. उसने हमें वह सब कुछ दिया जो हमें परिवार के रूप में चाहिए था. God bless my father's job. परमेश्वर ने मेरे पिताजी की नौकरी पर आशीष दी. He rose up in the state bank. वह स्टेट बैंक में बड़े ओहदे पर पहुंचे. God bless me with a PhD in management. परमेश्वर ने मुझे मैनेजमेंट में PhD देकर आशीषित किया.
God has blessed me with a wonderful wife. परमेश्वर ने मुझे एक बहुत अच्छी पत्नी की आशीष दी है. And three children who are used mightily by God and high in stature. और परमेश्वर ने हमें तीन बच्चों की आशीष दी है जिन्हें वह सामर्थ्य रीति से इस्तेमाल करता है और उन्हें अच्छा रुतबा दिया है. Everything is provided for our lives. हमारे जीवनों के लिए सब कुछ परमेश्वर ने दिया है. More than everything. और सबसे बढ़कर. Millions of you love us. आप लाखों लोग हमसे प्रेम करते हैं. Because of Jesus. यीशु के कारण. And millions pray for us. और लाखों लोग हमारे लिए प्रार्थना करते हैं. That's why we are able to stand and preach about Jesus. इसीलिए हम खड़े होकर यीशु का प्रचार कर पाते हैं. Give. All this comes with the new tongues which God gives you through the Holy Spirit. यह सब उस नई भाषा के साथ आता है जो परमेश्वर आपको पवित्र आत्मा के द्वारा देता है. When you go back, my friends, जब आप वापस जाएंगे मेरे दोस्त, you will begin to speak about Jesus, Jesus, Jesus. तो आप यीशु के बारे में, यीशु के बारे में और यीशु के बारे में बोलेंगे. All the lust of sin will go. पाप की सारी अभिलाषा जाती रहेगी. All the pride of life will go. जीवन का सारा घमंड जाता रहेगा. As the Holy Spirit, the living water fills you this morning. जब जीवन जल पवित्र आत्मा आज की सुबह आपको भरेगा. People will see Jesus through you. लोग आपके द्वारा यीशु को देखेंगे. Hallelujah. Hallelujah. Fill me with the Holy Spirit. मुझे पवित्र आत्मा से भर दें. This morning he will fill you. आज सुबह वह आपको भरेगा. My friend, shall we pray? दोस्तों आइए हम प्रार्थना करते हैं. Loving Heavenly Father, प्रेमी स्वर्गीय पिता, Please fill your children with thy mighty Holy Spirit. कृपया कर अपनी संतानों को अपनी सामर्थ्य पवित्र आत्मा से भर दे प्रभु. Holy Spirit, हे पवित्र आत्मा, enter into the hearts of your children. अपनी संतानों के दिल में आ जा प्रभु. Fill them, Lord. हे प्रभु तू इन्हें भर दे. Fill them with your Spirit. हे प्रभु अपनी आत्मा से तू इन्हें भर दे. Jesus name. यीशु के नाम में. Let their spirits be transformed as the temple of God. प्रभु इनकी आत्मा परमेश्वर के भवन के रूप में पूरी तरह से बदल जा. Holy Spirit. पवित्र आत्मा. Open their eyes. इनकी आँखों को खोल प्रभु. Open their heart. इनके दिलों को खोल. Let them begin to know Your will for their life. और ये अपने जीवन के लिए तेरी इच्छा समझने वाले हो जाए. Your will for their family. अपने परिवार के लिए तेरी इच्छा को समझे. And Holy Spirit help them to pray that will of God to you. पवित्र आत्मा मदद कर कि परमेश्वर की इच्छा के अनुसार ही ये प्रार्थना करते चले जाए. Let it go as an incense to you. और प्रभु ये एक धूप के समान प्रभु तेरे सामने चले. And let the answer come like a fire. और ये धूप के समान तेरे आगे आए और तेरे और से उत्तर जो है आग के जैसे बरसा पड़े. In Jesus name. यीशु के नाम में. Let the answers come. ये जवाब आते चले जाए. Make them your prophets, Lord. प्रभु इन्हें तो अपने भविष्यवक्ता बना. Make them your prophetesses, Lord. प्रभु इन्हें तो अपनी भविष्यवक्तिनियां बना. In Jesus name. यीशु के नाम. Let them drive devils. ये दुष्ट आत्माओं को निकालने वाले बने. Let them walk into God's plan. और ये परमेश्वर की योजना में चलने वाले बने. Let them prosper in this world. और ये इस संसार में संपन्न होते चले जाए. One blessing after another. एक के बाद एक आशीष पाती जाए. Father, पिता, fill them entirely with your Holy Spirit. प्रभु इन्हें तू अपनी पवित्र आत्मा से पूरी तरह से भर दे. Let them begin to hear your voice. और ये तेरी आवाज सुनने वाले हो जाएं. Thank you for doing it. ऐसा करने के लिए धन्यवाद. Come on, my friends, open your heart and say thank you, Jesus. मेरे दोस्तों अपने दिल को खोलें और कहें धन्यवाद हो यीशु. Thank you, Jesus. धन्यवाद हो यीशु. Thank you for coming into me, Lord. मुझ में आने के लिए धन्यवाद प्रभु. I am so grateful to you, Jesus. मैं तेरा बहुत ही आभारी हूँ यीशु. I am so grateful to you, Jesus. मैं तेरा बहुत आभारी हूँ यीशु. Thank you. धन्यवाद. Make everything new, Lord. सब कुछ बिल्कुल नया बना. New body. नया शरीर. New mind. नया मन. New family. नया परिवार. New spirit. नई आत्मा. New blessings in the job. नौकरी में नई नई आशीषें. New prosperity in the business. व्यापार में नई संपन्नता.
new successes in the study. इस पढ़ाई में नई सफलताएं. And a glorious future. और उज्जवल भविष्य दे. Thank you for blessing them. इन्हें आशीष देने के लिए धन्य. We give you all the glory. हम तुझे सारी महिमा देते. In Jesus' name. यीशु के नाम में मांगते. Amen. Amen. God bless you, my friend. दोस्तों परमेश्वर आपको आशीष दे. Have a very blessed day. और सच में आपका दिन बहुत ही आशीषित हो.